TVS BS6 स्पोर्ट का फुल इंजन फिटिंग। देखिए भाई, आपको दिखाते हैं कैसे क्रैंक शाफ्ट फिटिंग किया जाता है। ये क्रैंक रिपेयर हुआ है भाई, इसमें 2 बेयरिंग और कनेक्टिंग रॉड और एक बुश नया लगा है भाई, और फुल रिपेयर हुआ है। और आपको दिखाते हैं चेंबर पल्ला में कैसे क्रैंक शाफ्ट को बैठाया जाता है। देखिए भाई, क्रैंक को बैठाया जा रहा है। देखिए भाई, आपको दिखाते हैं लाइव। देखिए भाई, ये क्रैंक शाफ्ट को बैठाया जा रहा है और आपको हल्का हैमर का प्रयोग कर लीजिए जिससे आसानी से बैठ जाए। देखिए भाई, ये आसानी से फिट हो गया है। और जब फिट हो जाएगा तो कनेक्टिंग रॉड चेंबर पल्ला में टच करेगा। देखिए भाई, टच कर रहा है तो आपका क्रैंक शाफ्ट फिट हो गया है। देखिए भाई, और आपको इसके बाद पैकिंग लगाना है। और ख़ास बात यह है कि दोनों किनारे डबल का प्रयोग कर लीजिए जिससे पैकिंग खसके नहीं। देखिए भाई, और आपको लाइव दिखाते हैं। देखिए भाई, ये चेंबर पल्ला सेकंड 2 फिट किया जा रहा है। आपको लाइव दिखाते हैं। देखिए भाई, कैसे फिटिंग किया जाता है। और ये किक शाफ्ट को सेटिंग में कर रहे हैं। देखिए भाई, ये हल्का हैमर का प्रयोग कर लीजिए भाई जिससे आसानी से बैठ जाए, फिट हो जाए। वीडियो कैसे लगी लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।